इस दुनिया का राजा हूँ, मैं तो पापा हूँ, पापा इस दुनिया का पापा। अच्छा तो चल आज देख ही लेते हैं किसमें कितना है दाम। हाँ चल आज देख लेते हैं, डरता कौन है। अच्छा मेरी कंपनी होती है पाकिस्तान की, तो पाकिस्तान वाले कमेंट करके इन्हें इनकी औकात दिखा वो दो। अच्छा बेटा, तो फिर मेरी कंपनी होती है इंडिया की, तो इंडिया वाला दबा के लाइक सब्सक्राइब एंड फॉलो करो, नहीं तो आज मेरी बेइज्जती हो वो जाएगी। तो आज तेरी बेइज्जती होकर ही रहेगी। वैसे मेरा इंजन होता है 4958 सीसी का, जो कि 991 bhp का पावर देता है। और तेरा? अबे बोला था ना बाप से पंगा नहीं, मेरा इंजन होता है 5880 सीसी का, जो कि 1200 bhp का पावर देता है। अच्छा मेरी प्राइस होती है 45 से 50 लाख रुपए। और तेरी? अबे प्राइस की तो बात ही मत कर, मेरी प्राइस होती है 60 से 70 लाख रुपए। अगर आप इंडिया से इंडियन ट्रक को जिताना चाहते हो तो कमेंट में फायर वाला इमोजी भेजो। और अगर आप लोग पाकिस्तान से और पाकिस्तानी ट्रक को जिताना चाहते हो तो कमेंट में लाल दे